नितिन भैया ये देखो, ये डंडी बदलेगी आपकी किस्मत, कोई एक चुन लो। ये देखो ठगा गया ना, बात पे घबराए, किस्मत ये बदलेगी कि इसमें ये जो छुपा हुआ था ना, इसमें फ्री था। और देखो एक 100 रुपए का प्लेट था, एक 10 रुपए का प्लेट था और एक 50 रुपए का था। आपने तो फ्री वाला चुना ना, तो एक प्लेट फ्री में लगा। फ्री वाला जो भी हो ये फ्री में है। क्या बात है। तो ये इस तरीके का गेम हार के कैसा लग रहा है?